क्या आपको या आपके परिवार में किसी को सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस फूलने लगती है या फिर सांस लेने पर आपको सीटी जैसी आवाज आती है और मोस्टली रात के टाइम अगर खांसी आती है तो ये सारे सिम्टम कहीं ना कहीं अस्थमा की ओर संकेत कर सकते हैं। अस्थमा की कंडीशन में लंग का जो पासवे होता है वो नैरो हो जाता है, इसके अंदर म्यूकस जमा हो जाता है और सांस लेने में बहुत कठिनाई होती है। इस कंडीशन के अंदर हम अगर साइंटिफिक नेचुरल ट्रीटमेंट लेना स्टार्ट करें तो पूरी तरीके से हमें रिलीफ मिल सकता है। सबसे पहले नंबर पे आता है हल्दी वाला दूध, जिसके अंदर मौजूद करक्यूमिन आपके लंग के पासवे के अंदर आए हुए इंफ्लेमेशन को पूरी तरीके से ठीक कर सकता है। इसी के साथ में आपको डेली बेसिस पे अपने रूटीन में प्राणायाम को ऐड करना चाहिए, जिस वजह से सांस लेने में जो कठिनाई आ रही है वो धीरे धीरे करके ठीक हो सकती है। आज हम बात करेंगे होम्योपैथी के एक ऐसे मेडिसिन जो अस्थमा के पेशेंट के लिए बहुत ही ज्यादा असरकारक है। इस होम्योपैथी मेडिसिन का नाम है ब्लाटा ओरिएंटलिस मदर टिंचर। अगर आपको भी अस्थमा की परेशानी हो रही है या आपके परिवार में किसी को अस्थमा की परेशानी हो रही है तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर आप अस्थमा टाइप कीजिए और मैं आपकी प्रॉपर डायग्नोसिस के बाद में आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दूंगा। बहुत सारे पेशेंट मुझे पूछते हैं कि सर, जो आप ट्रीटमेंट हमें यहाँ वीडियो में बताते हैं क्या आप वही ट्रीटमेंट हमें अपने प्रिस्क्रिप्शन पैड पे भी लिख के देते हैं? जी हाँ, बहुत सारे पेशेंट मेरे आप देख सकते हैं जिनके प्रिस्क्रिप्शन पैड के ऊपर मैंने प्रॉपर नेचुरल टिप्स सजेस्ट की है और उनका रूट कॉज डायग्नोसिस करने के बाद में उन्हें ऐसे हेल्थ टिप्स दिए हैं जिनसे उनकी कंडीशन के अंदर 10x बेनिफिट मिलते हैं।